So good morning to all of you, and welcome to again in class. My today's agenda is on the basis of application of the Gram Smith procedures. What is the application of the Gram Smith procedures? Today we will see, right? So the first question in your mind, why we have gone through all the concepts related to Gram Smith procedures? So today we'll solve some relations between Gram Smith procedures and the representation of bits symbols, right, in the space. So that how the information has been carried out from the base instance, how the information has been distributed in your ear, that means bandpass filter, and how you are able to assess that type of symbols for your from your receivers, that your mobile or any device which will receive the signals on the basis of different type of modulations, right? And this modulation scheme totally depends on your Gram Smith procedures. Gram Smith procedure is nothing but how the infinite domain signals can be converted into finite domains, how the orthogonality is converted into orthonormality. So we have already proved all the relations, right? Now my today's agenda is amplitude shift keying, right? So I'm going to share my presentations, and then I will ask some questions to you, and basic questions to you, so that your concept will be again revised, and we will able to solve the different type of issue, right? So no doubt, I already told my today's agenda is amplitude shifting keying, amplitude shifting keying, right? And why, how amplitude shifting keying, frequency shifting keying, and phase shifting keying are related with the Gram Smith procedures. We will give the details, highlight details, and every concept I will prove with the mathematical analysis. How, what type of probability of error is associated with this different type of modulations, right? So first agenda is amplitude shifting keying. Amplitude, the name itself, amplitude is high or low, right? So it is also known as, कोई बता सकते हो कि amplitude shifting keying को और क्या बोलते हैं बेटा? Anyone want to tell amplitude shift keying? On off keying. On off keying. On off keying. और क्या बोलते हैं on off keying के बाद? इसको और कुछ बोलते हैं on off keying को? Anyone? On off किसने बोला? Yes sir. क्या नाम है? Vanshika. So Vanshika told this is also known as on off keying, because on off keying is liye ki some period on and some period off. That's why it is also known as amplitude shifting keying. But yes. You only understood the value of ki on off hota hai, 1 0 1 0 hota hai, aur usko hum produce karte hain, but nahi, isme bahut sare relations hain jo aaj hum dekhenge. चरित्र बता सकते हो एम्पलीट्यूड शिफ्टिंग कीइंग को और क्या बोलते हैं, कौन सा मॉड्यूलेशन बोलते हैं? नो आइडिया सर. एनीवन अदर वन? सो इसका नाम सुना होगा आपने, इंटेंसिटी मॉड्यूलेशन, राइट? इंटेंसिटी मॉड्यूलेशन, राइट? सो इट इज आल्सो नोन एज इंटेंसिटी मॉड्यूलेशन, ऑन ऑफ कीइंग एंड एम्पलीट्यूड शिफ्ट कीइंग. So, okay, so हम आगे चलते हैं. प्लीज आप सबके पास नोटबुक होनी चाहिए, सो दैट वी कैन ड्राइव द इक्वेशंस. सो एम्पलीट्यूड शिफ्टिंग का नाम ही है कि ऑन ऑफ, एक पीरियड में हमने ऑन लिया तो ऑन को क्या बोलते हैं बेटू? 1. और ऑफ को क्या बोलते हैं? 0, राइट? बोलते हैं 1 and 0. सदत ऑनलाइन हो? यस सर. हाँ, सो स्लाइड दिख रहा है अभी? अब मेरा अभी आज भी नहीं दिख रहा है तुमको स्लाइड? नहीं दिख रहा सर. हाँ, डीपी दिख रही है आपके वहां पे? हाँ नहीं, आपको इंटरनेट तो अब वो करना पड़ेगा. और सबको दिख रहा है ना बेटा स्लाइड? वंशिका, स्लाइड दिख रही है आपको? यस सर, स्लाइड दिख रही है.
ओके सो दिख रहा सर. हाँ तो वन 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 जो है यानी हाई है और दैट मीन्स हाई एंड लो राइट हाई एंड लो. सो जस्ट समवन हैड जॉइन्ड. ओके सो वन इज हाई एंड जीरो इज लो फॉर द सेम पीरियड राइट. लेट अस अज्यूम दैट. सो एस वन टी लेट अस अज्यूम दैट यदि वहां पे वैल्यूज है तो हम एम्पलीट्यूड ले लेते हैं कुछ. सो राइट नाउ एस वन टी इज इक्वल टू जिसके पास स्लाइड नहीं उसके लिए बोल रहा हूं मैं. सो अच्छा बताओ कि एम्पलीट्यूड शिफ्टिंग किंग को मुझे ऑर्थो नॉर्मल सिग्नल के साथ ग्राम स्मिथ प्रोसीजर के साथ रिलेट करना है तो मिनिमम कितने सिग्नल चाहिए होंगे सदर. अभी तक जिन आपने पढ़ा जो उसमें दो सिग्नल को रिलेट करने के लिए ऑर्थोनॉर्मेटिक सिग्नल रिलेट करने के लिए मिनिमम कितने वो चाहिए बिटू. दो सिग्नल चाहिए तो एक सिग्नल मैं ले रहा हूं हाई yes, और एक ले रहा हूं लो. क्लियर. लो हाई को लिख लो. yes, हाई को लिख लो एस वन टी इजकल टू ए कॉस टू पाई एफ सी टी. एस वन टी इजकल टू टू एस वन टी जो हाई है उसके बारे में लिख लो a cos 2 pi f c t. a cos yes, 2 pi f c t. और s2 क्या होगा एक हाई है तो दूसरा क्या होगा लो. तो जीरो फिट के लिए क्या लेंगे s2 t. क्या लेंगे जीरो सर. जीरो s2 t इज इक्वल टू जीरो राइट राइट नाउ. नाउ सिंस we have already proved that how the energy is constant entire the period T, right? So let us assume that TB period, in TB period, total energy is constant is equal to EB. Please write down. Total energy of this period TB is equal to EB. So, so IOC, are you there? साध्वी. यस सर प्रेजेंट. हाँ तो आपको स्लाइड दिख रही है आज की नहीं दिख रही है आपकी स्लाइड. यस सर. तो फॉर ऑर्थोनॉर्मलिटी मेंटेन करने के लिए क्या मैं लिख सकता हूँ ए स्क्वायर बाई टू इंटू टी बी इज इक्वल टू ई बी. यस सर. तो राइट डाउन ए स्क्वायर बाई टू इंटू टी बी इज इक्वल टू ई बी. यस सर. सो ए इज इक्वल टू क्या हो जाएगा. A is equal to क्या हो जाएगा बताइए. EB by TB का अंडर रूट स्क्वायर रूट ऑफ 2 EB by TB हो जाएगा. हाँ वंशिका आएगा A is equal to स्क्वायर रूट ऑफ 2 EB by TB. सर कैन यू रिपीट. हाँ सो दिख रहा है. यस सर अंडर रूट. हाँ अंडर स्क्वायर अंडर रूट 2 EB by TB. 2 EB by TB. ओके तो जो ए है ए जो वैल्यू है एम्पलीट्यूड उसका वैल्यू है स्क्वायर रूट ऑफ 2 ई बी बाई टी बी इन द पीरियड ऑफ टी बी जीरो टू टी बी के बीच में राइट. और हमारा एस वन टी वैल्यू क्या था. एस वन टी का वैल्यू क्या था. ए कॉस 2 पाई एफ सी टी. तो मैंने जैसे ए इज इक्वल टू वहां पे वैल्यू जो निकाला था पता है पहले जो वैल्यू निकाला था उसी तरह ए का वैल्यू यहां पुट कर देंगे. पुट कर दीजिए पुट कर दीजिए ए का वैल्यू प्लीज जल्दी पुट कर दीजिए ए का वैल्यू. मैंने प्रूफ किया था कि नहीं किया था एस टी इजकल टू ए कॉस ओमेगा सी टी लेके प्रूफ किया था चरित्र. ए इजकल टू क्या वैल्यू था बताना सर. ए इजकल टू अंडर रूट टू ई बी अपॉन टी बी आ रहा है सर. हाँ लेकिन याद है आपको जो मैंने प्रूफ किया था ऑर्थो ऑर्थोगोनल सिग्नल इनटू ऑर्थो नॉर्मल में तो उस समय क्या पुट कर देते थे ए इज इक्वल टू स्क्वायर रूट टू बाय टी. वेरी गुड. और यहाँ पे टू के साथ एनर्जी ईबी इसलिए आ गया है कि इसका एनर्जी मैंने मान लिया है ईबी राइट. क्लियर है नहीं क्लियर बेटा. क्लियर कि नहीं क्लियर चरित्र. यस सर क्लियर. तो एस वन टी के जहां पर मैं लिख सकता हूं
स्क्वायर रूट ऑफ टू ई बी बाई टी बी कॉस टू पाई एफ सी टी जीरो टू टी बी चलें आगे वंशिका आगे चलूं एनीवन हैव द डाउट प्लीज लेट मी नो अंकिता अंकिता बिटू बताओ नो सर सही है बिटू यहां तक हाँ यस सर अब आगे चलते हैं तो अब तुम्हारे पास बेटा आ गया एस वन टी आ गया तो मैं क्या निकाल सकता हूं मुझे दो दो है एस वन टी एंड एस टू टी है फाइनली निकालना क्या होता है अंकिता हमें बताओ हमें फाइनली निकालना क्या है ऑर्थो नॉर्मल सिग्नल के लिए क्या निकालते थे बिट्टू बताइए यू वन टी हाँ कौन बोल रहा है वंशिका वंशिका नहीं तुम्हें नहीं बोलना है ना मैंने अंकिता से पूछा अंकिता क्या निकालते हैं बिट्टू सर यू वन टी एंड अब बोल अब बोलने से क्या फायदा और यू वन टी का वैल्यू क्या होता है कैसे निकालते हैं S1 T upon S11. S11 तो पहले सबसे पहले क्या निकालना पड़ेगा S11. S1 T तो है आपके पास बट S11 नहीं है चलिए S11 का वैल्यू निकालिए प्लीज S11 का वैल्यू निकालिए प्लीज बेटू सब कोई S11 का वैल्यू क्या होता है अंकिता फॉर्मूला बताओ अंडर रूट ऑफ इंटीग्रेशन 0 टू T S1 स्क्वायर T dt वेरी गुड चलिए तो फिर सब कुछ दिया हुआ है निकाल सकते हैं कि नहीं निकाल सकते हैं अंकिता मैं तुमसे पूछ रहा हूँ यस सर आईओसी तुम म्यूट करो आईओसी यस सर नहीं नहीं जस्ट हाँ आईओसी बताओ अभी सर मैंने जस्ट ज्वाइन किया बिकॉज पहले था कि क्लास नहीं कुछ नहीं बात कोई बात नहीं नहीं ज्वाइन हाँ हाँ कोई बात नहीं अब ये बताइए कोई बात नहीं एस वन वन कैसे निकालते हैं सर एस वन वन सर इंटीग्रेशन ऑफ एस वन टी इंटू यू वन टी एस वन का वैल्यू ये होता है एस वन में इंटीग्रेशन ऑफ एस वन स्क्वायर डी टी होता है ओवर द पीरियड ऑफ हाँ मतलब स्क्वायर रूट ऑफ हाँ तो एस वन टी का वैल्यू यहाँ दिया हुआ है बताइए मैम एस वन वन क्या होगा एस वन वन होगा इंटीग्रेशन ऑफ जीरो टू टी टी की जगह पे आ जाएगा टी बी अब है ना यस सर ये हम ए एस के कर रहे हैं ना अब जो भी कर रहे हैं आप निकालिए पहले आप लेट ज्वाइन किए हैं ना यस सर अब भी किया हाँ तो उसे कोई फर्क नहीं पड़ता मेरा तो ये है कि जो कंसेप्ट बता दिया वो कहीं से स्टार्ट कीजिए यू कैन सर ये अंडर रूट ऑफ क्या है टू टू ई बी बाई टी बी कैसे आया है यहां से आया है ए स्क्वायर बाई टू इंटू टी बी इक्वल टू ई बी बताया था मैंने ऑर्थोगोनल से ऑर्थो नॉर्मल कन्वर्ट करने के लिए प्रूफ किया था मैंने ए स्क्वायर बाई टू इंटू टी इक्वल टू वन था यहां पे एनर्जी लेटर से जुन दैट ईवी का मैंने ईवी माना है एक बिट का वन बिट पीरियड का जो एनर्जी है वो दैट इज ईवी है इसलिए ए इक्वल टू स्क्वायर रूट ऑफ टू ई बी बाई टी बी आया है जिसको मैंने इस इक्वेशन में पुट कर दिया है एम्पलीट्यूड शिफ्टिंग मतलब क्या एक बार वन फिर जीरो ऑन ऑफ की तरफ वो पुट कर दिया समझ में आया आयुषी यस सर तो पहले क्यों नहीं ज्वाइन किया आपने सर वो एक्चुअली पहले ये बोला था ना कि 10:30 पे जो वो इंडक्शन है आज हाँ, नहीं याद रखिए 10:30 तो ठीक 11 से स्टार्ट है ना लेकिन मेरी क्लास वो नहीं होगी बेटी बिट्टू है ना चलिए आगे चलिए विपिन सर की मेल भी आई थी कि आज क्लास नहीं होगी क्योंकि मॉर्निंग की क्लास उनकी गुस्से का छोड़िए मुझे कोई मतलब नहीं है कौन टीचर क्या बोल रहा है मेरी क्लास कभी ऐसा नहीं होगा और यदि होगा तो मैं लिख के दूंगा उसमें क्लियर है ना नहीं सर इसीलिए लेट हो क्योंकि हाँ हाँ चलिए ठीक है अब दूसरा टीचर के बारे में यहाँ पे कमेंट मत कीजिए चलिए आगे चलिए तो किसका किसका क्या आ गया सदत सदत बताओ बेटा
एस वन वन का वैल्यू किसके किसका आ गया? एनीवन सर रूट ईवी आ रहा है सर. वेरी गुड फंटास्टिक चरित्र वेरी गुड. और किसी का आया? यस सर. हाँ किसका आया? यस सर. हाँ क्या आया सर? टू ई बी बाई टी बी का अंडर रूट देन कॉस ऑफ टू बाई एफ सी टी. नहीं एग्जैक्टली वैल्यू बताइए मैम. एस वन का वैल्यू क्या आया? के अलावा और किस क्या आया? हाँ हाँ बोलो बेटा. सर उसको सॉल्व करने के बाद एन ने टू ई पी बाई टी पी का अंडर रूट देन कॉस टू पाई एफ सी टी ये वन वन का वैल्यू ये वैल्यू आया. और एनीवन वंशिका सर सॉल्विंग करिए करिए आराम से सॉल्व कीजिए. जब तक आए नहीं तब बता दीजिएगा जैसे आए. चरित्र कॉस फोर पाई एफ सी टी को आपने क्या एज्यूम किया? एज्यूम किया मतलब क्या वैल्यू होगा इंटीग्रेशन ऑफ? सर सर मैं बता दूं सर मैंने कैसे सॉल्व किया. सर स्क्वायरिंग कर दी पहले तो सर जो रूट वी बी बाई टी बी था वो बाहर निकल आया और फिर बच गया कॉस स्क्वायर टू पाई एफ सी डी टी. तो कॉस स्क्वायर का सर इंटीग्रेशन होता है वन बाई टू तो उसको इंटू वन बाई टू लिख दिया तो सर वो टू और ऊपर और नीचे कट गया तो और जब इंटीग्रेट करा जीरो से टीबी तो टीबी आ गया तो टीबी से टीबी कट गया तो फिर रूट कर दिया तो रूट सर ईबी जो बचा था उस पर रूट चढ़ गया तो रूट ईबी आ गया सर इसलिए. ओके और कॉस स्क्वायर टू पाई एफ सी टी को क्या लिखा? सर वन प्लस कॉस फोर पाई एफ सी टी अपॉन टू. यस और कॉस जो है इवन फंक्शन है ओवर द पीरियड टी जीरो मिल गया राइट. यस सर. यस राइट वेरी गुड. किसी का जो सॉल्व कर लिया हो अदर वन सो दैट यस अंडर रूट ऑफ ईवी कौन सर? साइमा. साइमा वेरी गुड. साइमा का हो गया. कबनदीप कौर रोल नंबर फोर. कबनदीप कौर सर टू ई बी आ रहा है मेरा. टू ई बी अच्छा कोई बात नहीं. कबनदीप कौर रोल नंबर फोर. यदि आपका माइक नहीं चल रहा है कबनदीप तो आप चैट में लिख दीजिए बेटा. जसप्रीत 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 ऑनलाइन हो? सॉल्व आंसर बताओ कितना आया कबनदीप? सॉल्व आंसर से नहीं होगा बताइए कितना वैल्यू आया. यस सर. हाँ बताइए जसप्रीत कितना आया? ओके ठीक है. और अपना माइक ठीक करो बेटा ऐसे नहीं चलेगा कबनदीप. हाँ जसप्रीत क्या आया वैल्यू बेटा? नीना वर्मा. नीना वर्मा. नायरा नफीज. नायरा क्या आया बेटू? नायरा सब ऑन करके भाग गए हो क्या? नायरा नफीज सॉल्व. हाँ फरा बताइए फरा क्या आया वैल्यू? सर रूट ऑफ ई बी. वेरी गुड कर लिया? यस सर. ओके सो मैंने सबको चांस दिया करने के लिए नहीं तो आप यहां पे देखिए. सो नाउ एस वन टी पुट द वैल्यू ऑफ ए इज स्क्वायर रूट ऑफ टू ई बी बाई टी बी कॉस टू पाई एफ सी टी जीरो टू टी बी राइट. और एस टू तो जीरो होगा वन जीरो ऐसा होता रहेगा इसलिए इसको ऑन ऑफ की बोलते हैं जैसा भंसिका ने बोला था. नाउ अप्लाई द ग्राम स्मिथ प्रोसीजर्स. सो वी नो दैट वी कैन सॉल्व द एस वन वन is integration of 0 to tb s n square t dt ka over the period square root right. So 0 to tb 2 eb s square square ho jayega kya ho jayega 2 eb by tb cos square
टू पाई एफ सी टी, हम जानते हैं कॉस स्क्वायर थीटा को हम लिख सकते हैं वन कॉस टू थीटा बाई टू, तो ये हो जाएगा कॉस टू पाई तो है ही है, वन प्लस कॉस फोर पाई एफ सी टी बाई टू हो जाएगा, तो वन प्लस कॉस टू फोर पाई एफ सी टी। ईबी और टीबी को मैंने बाहर खींच दिया तो टू टू कैंसिल हो गया और ईबी बाई टीबी बच गया, और ये तो जीरो हो गया, इवन फंक्शन है, सो ईवी बाई टीबी इज इक्वल टू जीरो टू टीबी डीटी का पावर हाफ, तो फाइनली कैलकुलेट होके आया ईबी बाई टीबी इंटू टीबी, टीबी कैंसिल, टीबी टीबी कैंसिल, सो फाइनली द वैल्यू इज रूट ईबी। एनीवन हैव डाउट? जसप्रीत, जसप्रीत, जसप्रीत क्या हो गया? मुर्तजा वहीद, मुर्तजा, यस सर, हाँ आपने सॉल्व कर लिया? यस सर। ओके नाउ फरहा खान, फरहा खान, यस सर, जो आपने कैलकुलेट किया वो सही ऐसे ही कैलकुलेट किया होगा? यस सर ऐसे ही था। ओके सो एस वन वन का वैल्यू आ गया, आप निकालना क्या है फरहा फाइनली मुझे? क्या निकालते थे ऑर्थोगोनलिटी में, क्या निकालते थे? दो इक्वेशन है, क्या निकालना है मुझे फाइनली? यू वन टी, यू वन टी, सो राइट डाउन यू वन टी, फाइंड द वैल्यू ऑफ यू वन टी। सर अंडर रूट ऑफ टू बाई टी बी कॉस टू पाई एफ सी टी, टू बाई टी बी स्क्वायर रूट ऑफ टू बाई टी बी कॉस टू पाई एफ सी टी, राइट? यस सर। पक्का? यस सर। और यू वन टी का वैल्यू निकाला होगा एस वन टी बाई एस वन वन, राइट? यस सर। सबका आ गया? यू वन टी का वैल्यू, यू वन टी का वैल्यू किसका किसका आ गया ये बता दो, फिर मैं आगे चलूंगा। सर रूट टू बाई टी बी आया, टू बाई टी बी, हाँ कॉस टू पाई एफ सी टी ना साथ में, कॉस टू पाई एफ सी टी कहाँ गया? यस सर। हाँ ये जो बोलना है, और पीरियड का भी लिखना है जीरो टू, जीरो टू सर, जीरो टू टीबी, टीबी, हाँ। और ये बताओ, हाँ मैं बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ सबको, चलो सब सबका पहले इतना आ गया उसके बाद बात करेंगे। एक बहुत बड़ा चीजें बताऊं आज, जिंदगी भर में हमेशा याद रहेगा तुम लोग को, एंड कभी कंफ्यूज नहीं करोगे, ध्यान से देखना। सबका सॉल्व हो गया बेटू, तो मैं आगे चलूंगा, पहले एक कॉन्सेप्ट बता देता हूँ आगे के लिए, लाइफ में हमेशा पूछा जाता है, हर इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछते हैं। सबका हो गया क्या? यस सर। ध्यान से देखना, वंशिका बोल रही हो? आयुषी अनम्यूट करो। यस सर। अब ध्यान से देखना, यहाँ पे वन बिट भेज रहे हैं इन द टाइम पीरियड टी वी, वन पीरियड भेज रहे हैं टीबी में। यदि मुझे दो बीट भेजना होता तो मुझे कितना टाइम पीरियड लगता? सिर्फ टू टीबी हो जाता, टू टीबी। तीन होता तो थ्री टीबी हो जाता, थ्री टीबी होता, वेरी गुड। और ऐसे मुझे एन बीट भेजना होता है तो एन टीबी हो जाता कि नहीं होता? होता। यस सर, यस सर। हाँ देखना, जब एक बीट भेजते हैं, एक बिट, सिर्फ एक बिट भेजते हैं, उसको बोलते हैं बिट, बिट्स पर सेकंड, बिट पर सेकंड, बिट पर सेकंड, यस सर, राइट। और मोर देन वन बिट को एक ही जब टाइम में मुझे भेजना पड़े, इस टाइम पीरियड का म्यूट कर लो, जसप्रीत, फरहा, यस सर। अब ध्यान से देखना बेटा, ये बिट का पीरियड दिख रहा है आपको? यस सर। अभी मुझे मोर देन वन बिट भेजना है तो मुझे टीबी इसके जगह पे टू टीबी लगा, थ्री टीबी लगा, एन टीबी लगा, है ना? तो टीबी यदि मोर देन वन बिट को भेजना है तो टीबी बदल जाता है टीएस में, टीबी किसमें बदल जाता है? इसमें बदल जाता है टीएस में, टाइम पीरियड ऑफ बिट टाइम पीरियड, और दूसरे को बोलते हैं टीएस। कौन बताएगा टीएस को मतलब क्या होता है?
एनीवन, जब मोर देन वन बिट है तो टाइम पीरियड टीबी टू टीबी में बदल जाएगा. टू टीबी को बेसिकली बोलते हैं हम टीएस. कौन बताएगा टीएस को क्या बोलते हैं? एनीवन? एनीवन एनीवन? नहीं, उसको बोलते हैं सिंबल पीरियड. क्या बोलते हैं? सिंबल पीरियड. और सिंबल पीरियड को भी को ही बोलते हैं सैंपल. एक सैंपल में मोर देन वन बिट को भेजा सकता है. एक सिंबल में सिंबल टाइम पीरियड में मोर देन वन बिट को भेजा सकता है. तो एक को बोलते हैं बिट पर सेकेंड और एक को बोलते हैं बॉड बॉड रेट. नाम सुना है बिट रेट एंड बॉड रेट? एनीवन? यस सर. हमेशा लाइफ में जहीं भी कहीं भी जाओगे, किसी भी एग्जाम में, किसी भी बेसिक कॉन्सेप्ट में आपसे पूछा जाएगा कुड यू प्लीज डिफरेंशिएट बिटवीन बिट पीरियड एंड बिट रेट एंड बॉड रेट. तो चरित्र, यदि वन बिट करके हम भेज रहे हैं टीबी पीरियड में, उसको बोलते हैं बिट रेट. बट मोर देन वन बिट को भेजने के लिए मुझे कौन सा पीरियड लेना पड़ेगा, कौन सा टाइम? बॉड रेट. सिंपल पीरियड को क्या बोलते हैं? सैंपल. सैंपल पर सेकेंड, सिंबल पर सेकेंड. और एक बिट लेंगे तो उसको क्या बोलेंगे? बिट रेट. क्लियर या नहीं क्लियर? यस सर. तो जिनिवर याद रहेगा बिट रेट एंड बॉड रेट में डिफरेंस? यस सर. सो वंशिका, यस सर, बिट रेट एंड बॉड रेट में डिफरेंस समझ में आया? यस सर. बिट रेट एक बिट में ना बिट बाई बिट भेजते हैं. मोर देन वन बिट को भेजने के लिए मुझे सिंबल पीरियड की जरूरत पड़ती है. और सिंबल पीरियड को हम क्या बोलते हैं? सैंपल. सैंपल सैंपल पर सेकेंड को ही बोलते हैं हम बॉड रेट. बट याद करना डिफरेंट थिंग है, लेकिन समझना बहुत इंपॉर्टेंट है. आईओसी? यस सर. बता दोगे किसी को भी बिट रेट एंड बॉड रेट में फरा? वन बिट पर सेकेंड इज बिट रेट, कि एक मतलब एक सेकेंड में एक बिट जब जाती है. और बॉड रेट तब हम यूज करते हैं जैसे जब हमने ज्यादा बिट जो है वो मोर देन वन बिट भेजना हो, और वो मोर देन वन बिट भेजने के लिए मुझे सिंबल पर सेकेंड यूज करना पड़ेगा. सिंबल इसको बोलते हैं सैंपल पर सेकेंड. क्लियर? तो ऑलवेज आई थिंक यू ऑल आर एबल टू प्रूफ दैट हाउ वी कैन डिफरेंशिएट बिट रेट एंड बॉड रेट. फरहा, आई एम सर. सर सर मेरा एक, हां बोलो बेटा. हां बोलो बेटा. सर मेरा क्वेश्चन है कि सब जैसे मान लीजिए कि आप तो कह रहे हैं सर एक सिंबल अगर भेजा तो हम उसको बिट रेट कह रहे हैं, या एक बिट भेजी तो एक. तो लेकिन सर जो जैसे मान लीजिए कि हम नॉर्मली जो कम्युनिकेशन में देखते हैं कि एमबीपीएस, तो सर मेगा एमबीपीएस क्यों फिर उसके साथ आता है सर? इसके साथ फिर ये सैंपल पीरियड क्यों नहीं होता? जो सिंपल सिंपल सिंपल, जैसे जैसे आप एक ही पीरियड में मोर देन वन बिट भेज रहे हो ना, मोर देन वन बिट, राइट? जैसे कि एक कम्युनिकेशन सिस्टम है जिसमें आप बहुत मतलब लेस अमाउंट में बिट भेज रहे हो, लेकिन आप उसी टाइम पीरियड में मोर देन एक से ज्यादा आप सिग्नल को भेज रहे हो, मतलब बिट को भेजना चाह रहे हो, तो क्या होगा? ध्यान से देखना. जैसे बीपीएस के था तो कितना बिट भेज रहे हैं? बीपीएस के नाम है बेटा बाइनरी, है ना, बाइनरी टू. और एएसके में हम भेज रहे हैं या तो वन या तो जीरो. यूपीएसके में कितना भेज रहे हैं? चार. चार क्वेम में, एट क्वेम में आठ, 16 क्वेम में 16, 128 क्वेम में 128 बिट. तो देखो बेटा वो पीरियड तो सेम था, लेकिन उसी पीरियड में आप क्या बोल रहे हो, ज्यादा नंबर ऑफ बिट्स भेज रहे हो उसी. तो वो जब एक ही टाइम पीरियड में आप मोर देन वन बिट जो भेज रहे हो उसको आप बिट बदल जाएगा सिंबल में, राइट? और सिंबल किसे बदल गया? सैंपल में, राइट? अब ध्यान से देखना बिट रेट कैसे. बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा तुमने कि एमबीपीएस जीपीएस कैसे बढ़ता है. वो बढ़ता है मॉड्यूलेशन स्कीम से. कैसे मॉड्यूलेशन स्कीम से बढ़ता है? जितना ज्यादा आप ज्यादा बिट्स भेज पाएंगे एक टाइम में तो डेटा रेट बढ़ता जाएगा. जैसे चार भेजेंगे उसके डेटा रेट अलग होंगे, दो भेजेंगे उसके डेटा रेट अलग होंगे, 16 भेजेंगे तो उसके ज्यादा, जैसे जैसे बढ़ते जाएंगे तो डेटा रेट बढ़ता जाएगा. लेकिन एक डिसएडवांटेज बताया था मैंने आपको कि ज्यादा बहुत ज्यादा यदि आप जैसे भेज दिया आपने 512 क्वेम चरित्र, 512 क्वेम भेज दिया उसी yes, में sir. तो डाटा रेट तो बहुत ज्यादा है, लेकिन एक प्रॉब्लम है उसमें. क्या था प्रॉब्लम सर? मतलब
ओवरलैप हो सकता है सर कई सारे, मतलब नॉइज का इम्पैक्ट बहुत बढ़ जाएगा क्योंकि वो बहुत नजदीक आ जाएगा क्योंकि टाइम तो उतना ही है उसमें। आप क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो, आप ज्यादा बिट भेज रहे हो, है ना, तो उसमें दोनों में डिफरेंस कम हो जाएगा तो नॉइज का इम्पैक्ट ज्यादा हो जाएगा, लेकिन डेटा रेट बहुत ज्यादा होगा। इसलिए मैंने बोला था कि नॉइज का इम्पैक्ट बहुत ज्यादा होगा तो उसको हम कम डिस्टेंस के लिए यूज करते हैं, बताया था मैंने, प्रूफ किया था। यस सर, राइट, सो दैट इज द बेसिक डिफरेंस एंड द क्वेश्चन इज राइट, हाउ यू कैन अचीव द जीबीपीएस डेटा रेट, हाउ यू कैन अचीव द एमबीपीएस डेटा रेट। सो रिमेंबर दैट इफ वी विल मूव फ्रॉम 128 क्वैम टू 512 क्वैम की तरफ बढ़ेंगे तो जीबीपीएस डेटा रेट सपोर्ट करेगा, यदि हम 64 16 तो एमबीपीएस की डाटा की तरफ बढ़ेगा, और जैसे जैसे कम करते जाएंगे तो हमारा डेटा रेट जो है एमबीपीएस से केबीपीएस की तरफ बढ़ेगा। बट यस, फॉर लॉन्ग डिस्टेंस जो है वो हमारा जो ज्यादा डेटा रेट है वो सर्वाइव नहीं कर सकता, बिकॉज जो थ्रेशोल्ड होती है बिट की वो दोनों के बहुत नजदीक होती है तो नॉइज का इम्पैक्ट जो है बहुत ज्यादा होता है, राइट। सो हम कहां थे अभी, यहां तक। अब बताइए यूएनटी का वैल्यू सबको आ गया, तो एक चीज जब ये बिट निकल जाता है, सारे बिट वैल्यू निकल जाते हैं, तो हम बेसिकली फाइंड आउट करते हैं जो मैंने बोला था नॉइज का इम्पैक्ट हो जाता है और ये हो जाता है, उसको बोलते हैं बेटा प्रोबेबिलिटी ऑफ एरर। सो प्रोबेबिलिटी ऑफ एरर क्या होगा किसी भी मॉड्यूलेशन स्कीम का, वो हम देखेंगे, आगे भी देखेंगे, बट अभी हम एएसके के बारे में पढ़ रहे हैं तो हम एएसके के बारे में देखेंगे। तो सबसे पहले जो भी बिट आपको निकला है ऑर्थो नॉर्मल सिग्नल्स में, उसको वैल्यू को आप रिप्रेजेंट कर लीजिए उसमें लोकेशन में, स्पेस में, राइट। तो एक आपको निकला है यूएनटी, ऑर्थो नॉर्मल सिग्नल निकाल चुके हैं आप, एस वन टी का वैल्यू निकाल चुके हैं, अब वो सारे वैल्यू को जो हम रिप्रेजेंट करेंगे इन द स्पेस उसको बोलते हैं कॉन्स्टेलेशन डायग्राम। सो राइट डाउन कॉन्स्टेलेशन डायग्राम का बारे में पहले एक बार लिख लीजिए, राइट डाउन डिफिनेशन लिख लीजिए कॉन्स्टेलेशन डायग्राम, नाम सुना है कॉन्स्टेलेशन डायग्राम का? यस सर। कॉन्स्टेलेशन डायग्राम के बारे में पहले लिख लीजिए, इट प्रोवाइड्स अ ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ, कॉन्स्टेलेशन डायग्राम के बारे में लिख लीजिए, इट प्रोवाइड्स अ ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ द कॉम्प्लेक्स एनवेलप, इट प्रोवाइड्स अ ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ द कॉम्प्लेक्स एनवेलप ऑफ ईच पॉसिबल सिंबल, graphical representation of the complex envelope of each symbol, symbol के साथ लगा देना, symbol नहीं, symbol state, each symbol state, state मतलब position जो भी है, clear। इसी में दूसरा लाइन लिखो, the x axis of the x-axis of a constellation diagram, the x-axis of the constellation diagram represents the in-phase component, the x-axis of the constellation diagram represents the in-phase components, in-phase component of the complex envelope, in-phase, in phase components of the complex envelope, and y axis represents the quadrature component of the complex envelope, of the complex envelope। तो क्वाड्रेचर का रिलेशन है तो ये किससे किससे कन्वर्ट होके आया होगा, ऑर्थोगोनल से ऑर्थो नॉर्मल की तरफ, जो पहला क्लास में मैंने बताया था चरित्र। यस सर। हाँ, सो पहला, अब हमारा, अब आपके पास जो वैल्यूज है उसको कॉन्स्टेलेशन डायग्राम में कन्वर्ट कर लीजिए। तो हमारे पास एम्पलीट्यूड शिफ्टिंग की है, एक वन है तो दूसरा जीरो है, क्लियर है। तो नो डाउट S1 का जो वैल्यू आया है बेटू, S11 का वैल्यू क्या आया है, S11 का अभी जो इक्वेशन सॉल्व किया था, S1 का वैल्यू क्या आया था, अंडर रूट ईबी। तो मैंने उसको S1 का अंडर रूट ईबी लिख दिया, लिख लीजिए।
यदि मेरा चरित S22 कुछ वैल्यू होता तो वो कहां जाता, Y2 के ऊपर जाता, बट यहां पे S22 क्या है बेटू, जीरो सर, जीरो। तो S1, S1T एंड S22 के बीच में डिस्टेंस को क्या बोलते हैं, डायगनल डिस्टेंस, वो डायगनल डिस्टेंस होता है मिनिमम डिस्टेंस, यदि ऊपर होता तो बेटू क्या होता, ये डायगनल डिस्टेंस होता, होता कि नहीं होता, है ना, मिनिमम डिस्टेंस। तो लिख लीजिए एस वन टी एंड एस टू टू का वैल्यू लिख लीजिए डी वन टी होगा यहाँ पे, एस वन टी एंड एस टू टी का जो डिस्टेंस है दैट इज डी वन टी, डायगनल डिस्टेंस बिटवीन वन एंड टू बोलते हैं। याद रखिए कॉन्स्टेलेशन डायग्राम में ऑलवेज यू विल ट्राई टू सॉल्व डी वन टी, डी वन टी इज इक्वल टू रूट ई बी। अब यू वन टी यहाँ पे था, यू टू टी कुछ होता तो क्या होता यहाँ पे वंशिका, यहाँ पे यू टू टी जो भी वैल्यू आता उसको लिखते, यहाँ पे U2, का वैल्यू क्या है, स्क्वायर रूट ऑफ टू डिवाइडेड, स्क्वायर रूट ऑफ टू बाई टी बी कॉस टू पाई एफ सी टी है, तो लिख लीजिए जो है उसको कॉन्स्टेलेशन डायग्राम पूरा जो जो जैसे जैसे दिया हुआ है लिख लीजिए, That is the constellation diagram of the ASK. Now, इस सबसे कुछ नहीं होता, finally निकालना है to represent the different type of bits in the space, x-axis और y-axis के relation के साथ, उसको constellation diagram बोलते हैं, और उससे हम finally निकालते हैं probability of error. So write down probability of error, probability of error, किसी भी ASK का नहीं, general किसी का भी लिख लीजिए, probability of error can be calculated as, probability of error can be calculated as q, q function of d1 2 ka whole square by 2 neta, by 2 neta. जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो थोड़ा कंफ्यूजन मैं क्लियर करूंगा, नीटा में कभी कभी कंफ्यूजन हो जाएगा, और देखना 20 वाले गेट का एग्जाम हुआ होगा तो 10 बार जरूर पूछा होगा पॉलिटी ऑफ एरर, ईएस का एग्जाम हुआ होगा 100% पूछा होगा। सो पॉलिटी ऑफ एरर इज इक्वल टू क्यू अंडर स्क्वायर रूट ऑफ डी वन टू स्क्वायर बाई टू नीटा, वेयर नीटा इज वन साइडेड पीएसडी पावर स्पेक्ट्रल डेंसिटी। अभी टाइम कम है, अदरवाइज मैं पावर स्पेक्ट्रल डेंसिटी आपसे पूछूंगा भी और बताऊंगा भी। सो राइट डाउन q under square square root of d1 2 square by 2 neta, neta is one sided power spectral density, neta is one sided power spectral density, जल्दी करो फिर आपको क्लास ज्वाइन करना है नेक्स्ट। यहां क्लियर है, सबने लिख लिया, फरहा लिख लिया आपने इक्वेशन p, यस सर। नाउ सेकंड इक्वेशन लिख लो qz, ये qz है, तो qz का वैल्यू क्या है, सो राइट डाउन QZ, QZ is equal to, ये है आपका constellation diagram, quality of error जो मैं भी equation निकाला, अब लिख लो QZ, QZ ये वाला, ये जो value है, उसका value होता है 1 by 2 error function, ERFC, 1 by 2 ERFC का function होता है J by root 2, J by root 2, J by root 2। चलिए कैलकुलेट कीजिए, तो P, P का वैल्यू क्या होगा फाइनली, तो डी वन टी स्क्वायर की जगह पे क्या पुट कर देंगे सदत, डी वन टू स्क्वायर की जगह पे क्या पुट कर देंगे हम, डी वन टू स्क्वायर की जगह पे क्या पुट कर देंगे, साध्वी डी वन टू स्क्वायर जगह पर क्या पुट करेंगे बेटू, सर यू वन का वैल्यू टू बाई नहीं, डी वन टू का वैल्यू क्या था, यहाँ देखिए सर इसका वैल्यू हम ईबी पर करेंगे, रूट ईबी, तो ईबी आ जाएगा सिर्फ, है ना, तो लिखिए तो पी इज इक्वल टू क्यू डी वन टू का होल स्क्वायर जगह पे ईबी बाई टू नीटा लिख सकता हूं मैं, लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं, पहले ये बताइए, यस सर। और क्यू जेड,
तो जेड के वैल्यू जगह पे क्या आ गया वैल्यू अब रूट ई बी बाई टू नीटा है ना क्यू जेड, ये क्यू जेड, ये क्यू जेड का फंक्शन है वन बाई टू डी एफ सी जेड बाई रूट टू, तो ये क्यू जेड का वैल्यू आ गया जेड का, हम क्यू जेड इज इक्वल टू पॉजिटिव एरर क्या होता है मैंने बताया था पॉजिटिव ऑफ एरर जो कैलकुलेट करते हैं वो क्या होगा वन बाई टू है ई आर एफ सी राइट ऑन क्यू जेड का वैल्यू है ना, तो पीई इज इक्वल टू वन बाई टू ई आर एफ सी क्या लिखूंगा मैं जेड बाई रूट टू, तो जेड क्या निकाला है हमने रूट ई बी बाई टू नीटा बाई रूट टी सॉरी रूट टू, तो फाइनल पॉजिटिव ऑफ एरर क्या हो गया चरित्र फाइनल पॉजिटिव ऑफ एरर ऑफ ए एस के कैलकुलेट कीजिए नाम सर एक सर एक बार स्टेप्स फिर से बता दीजिए सर वहां से बता दीजिए सर डी वन टू को ई बी ई बी पुट कर दिया देखो ध्यान से पीई क्यू क्यू डी वन टी स्क्वायर बाई टू लीटा पक्का है कि नहीं यस सर और क्यू जेड इज इक्वल टू होता है वन बाई टू ई आर एफ सी बाई जेड बाई रूट टू पक्का होता है अब इन दोनों से मुझे सॉल्व करना है ये Q, ये Z ही होगा ना वैल्यू जेड ही होगा ना वैल्यू क्योंकि Q Z है ना वैल्यू यहाँ पे तो पॉजिटिव ऑफ एरर दोनों को कंबाइन करके क्वेश्चन क्या बनेगा P इज इक्वल टू Q स्क्वायर रूट ऑफ Z है ना Z तो Z आ गया ये पुट करने के बाद D12 का वैल्यू पुट करने के बाद तो रूट ई बी बाई टू नीटा तो ये हो गया क्यू जेड और क्यू जेड का वैल्यू क्या होता है वन बाई टू आर एफ सी बाई जेड बाई रूट टू तो जेड का वैल्यू क्या है ये रूट ई बी बाई टू नीटा बाई रूट टू तो रूट टू नीचे तो फाइनल इक्वेशन इज वन बाई टू ई आर एफ सी स्क्वायर रूट ऑफ ई बी बाई फोर नीटा तो दिस इज द फाइनल इक्वेशन ऑफ पॉजिटिव ऑफ एरर ऑफ ए एस के कोई डाउट होगा तो मैं फिर से बता दूंगा कोई प्रॉब्लम नहीं है बट अब ये बीटेक लेवल से हम थोड़े ऊपर आ गए हैं बिकॉज वहां पर जैसे फॉर्मूला फॉर्मूला है एएसके का ये होता है इसके ये होता है बट यहाँ पे हमें वन बाय वन प्रूफ करके जाना है सो दैट यू कैन नो द बेसिक्स एंड अप्लाई फॉर योर रिसर्च राइट हाँ बंसिका सर इसका कोई ग्राफ भी बनता है सर इसका कोई ग्राफ भी बनता है क्या सर ये कॉन्स्टेलेशन डायग्राम है मतलब नहीं ये तो सर समझ में आ रहा है सर ये जो सबका डायग्राम बनेगा यस बनेगा बनेगा वाई एक्सिस से कैसे ऐसे ऐसे बनेगा या ऐसे इंक्रीज होगा वो बताएंगे न्यूमेरिकल करने के बाद ग्राफ कैसे बनेगा वैल्यू लेने के बाद ना बेटू यस सर हेलो आप यहीं पे नीटा का वैल्यू ले लो और ईडी का वैल्यू ले लो दोनों प्लॉट कर दो पॉजिटिव एरर आ जाएगा या पॉजिटिव एरर वाई एक्सिस पे रखो और ईबी का वैल्यू कोई ले लो प्लॉट कर दो है ना अभी कर लो प्लॉट पीई वाई एक्सिस पे रख लो बेटू ईबी का वैल्यू पुट करते जाओ है ना एनर्जी का और देख लो क्या रिलेशन होता है नीटा का वैल्यू चेंज कर हाँ सर एरर फंक्शन का फॉर्मूला होता है वो मैं बताऊंगा कि कैसे कैलकुलेट करेंगे राइट वो उसका फॉर्मूला होता है यदि लिखना चाहोगे तो लिख लो अदरवाइज बहुत कंफ्यूज हो जाओगे इसलिए अभी मैं बता नहीं रहा हूँ आपको जब न्यूमेरिकल बताऊंगा तो आपको बताऊंगा ई आर एफ सी का जो फंक्शन होता है ई टू पावर माइनस पाई जेड स्क्वायर बाई रूट टू वाला जो फॉर्मूला होता है ना उसके बारे में लिखना चाहते हो तो लिख सकते हो फंक्शन का वैल्यू सर क्योंकि उसी की हेल्प से सर ग्राफ प्लॉट कर पाएंगे लिख लो ई टू पावर लिख लो ई आर एफ सी का वैल्यू होता है ई आर एफ सी का फंक्शन वैल्यू होता है ई टू पावर माइनस जेड स्क्वायर ई टू पावर माइनस जेड स्क्वायर बाई स्क्वायर रूट ऑफ पाई इंटू जेड ई टू पावर माइनस जेड स्क्वायर बाई स्क्वायर रूट ऑफ पाई इंटू जेड ये बाद में बताना है अभी हमें कंफ्यूज नहीं करना है ना अभी तुमने बताया yes, पूछ लिया इसलिए मैं बता दिया हूं अभी इतना वैल्यू समझ आया वंशिका यस सर आयुषी फरहा यस सर सर एक चीज बोलो सर जब हमने ये थर्ड सर हमने जैसे इसमें जब पुट किया ना सर क्या Q Z जो है हमारा ये है वैल्यू जो ऊपर है फिर पीई में हमने एरर हमने Q की वैल्यू पुट की हाँ देखो ध्यान से है ना ये उसके बाद सर ये कहाँ गया जेड कहाँ गया हाँ
देखो देखो पी इज इक्वल टू क्यू, ये होता है जेड वाला वैल्यू है ना? यस सर। होता है नहीं होता है? यस सर यस सर, जेड का वैल्यू ये क्यू जेड है। यस सर। क्यू जेड का वैल्यू क्या है? 1/2 LFC जेड 2। तो मैंने डायरेक्टली 1/2 LFC वाला वैल्यू लिख दिया और जेड का वैल्यू ये वाला वैल्यू पुट कर दिया। कहां कुछ किया मैंने? कुछ भी नहीं किया। ठीक है ठीक है ठीक है सर। D12 के लिए फिर हमने रूट EB क्लियर हुआ? नहीं मैं फिर नहीं नहीं फिर से बताता हूं। P is equal to QZ है ये। यस सर। QZ का वैल्यू है 1/2 LFC, वो वैल्यू मैंने 1/2 LFC के P जगह के इक्वल टू लिख दिया। यस सर। और Z का ये जो वैल्यू था उसका वैल्यू कैलकुलेट करके लिख दिया। सिंपल, कुछ नहीं किया मैं। यस सर। ठीक है। P probability of error of AS के सिग्नल इज इक्वल टू 1/2 ERFC स्क्वायर रूट ऑफ EB बाय 4 नीटा। ओके ठीक है सर। तो एनीवन हैव द डाउट प्लीज लेट मी नो, अदरवाइज मैं आगे चलूंगा। राइट, रोल नंबर 16 के अलावा कोई एब्सेंट है? सर एक थोड़ी लास्ट क्वेश्चन में जो आपने लास्ट क्लास में कराया था ना उसमें थोड़ा सा डाउट था सर। हाँ बताओ क्या था? बताओ। पहले सर इस क्लास में बताया आपने तो मैं रिकॉर्डिंग देख लूंगी। हाँ ठीक है ठीक है, और नहीं तो मुझे पूछ लेना। राइट यस सर। और मैंने मैंने वीडियो डाल दिए हैं। ठीक है सर। मिल गया ना वीडियो? मिल गया ना कि नहीं मिला? सर लास्ट क्लास की मिल गई थी, उसके बाद जो क्वेश्चन था ना लास्ट वाला सर, जो जिसमें आपने मतलब S21 निकाला था लास्ट में, जो सेम एम्पलीट्यूड का। यस सर सेम एम्पलीट्यूड। हां मैंने निकाला तो मैंने डाला है वीडियो, डाला है बेटू। सर वो एक्चुअली लास्ट वाला उसी में ही डाउट था सर, वो ना आपने S2 ऑफ t * u1 ऑफ t जो है ना वो आपने जीरो कर दिया है सर, वो कैसे किया बस वो डाउट था। एक मिनट जस्ट मिनट, दिख रहा है स्क्रीन? यस सर, लास्ट क्लास का बिल्कुल लास्ट वाली स्लाइड। ये S21 U1T सर, ये नहीं कि इसके S21 जो निकाला था ना सर हमने, S22 तो हमने अंडर रूट ऑफ T/3 निकाल दिया था। S21 वाला, हां S21 वाला, ये वाला जो चीज क्या थी? यस सर यस सर। ये T/3 तक है बेटू, आगे T/3 तक तो है, बट T/3 T/3 के बीच में है क्या U1T? अच्छा हां इसके ने, यस सर ठीक है, इसलिए हमने जीरो किया था ये। हां यस मैम। ओके तो होपफुली सबको क्लियर हो गया होगा। राइट, थैंक यू, काइंडली ज्वाइन योर नेक्स्ट क्लास। ओके प्लीज, आपको जो ये इनॉग्रेशन के लिए आया है लिंक आया है ना आप लोग को, मैंने भेजा भी है। हाँ काइंडली ज्वाइन देम। ओके थैंक यू, ऑल द बेस्ट बिटू। थैंक यू सर।